तो गाइस ये ड्रिल मशीन की मोटर कहाँ से परचेस करें और कहाँ से खरीदे तो बताएंगे इसी वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना। तो मोटर आरसी प्रोजेक्ट के लिए यूज़ करती है, जो कि हमने ये ट्रैक्टर बनाया है इसमें हम यूज़ करेंगे। तो इस वीडियो पर अगर 100 सब्सक्राइबर पूरे होते हैं और कमेंट आते हैं तो मैं अगली वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। और ये मोटर काफ़ी अच्छी वर्किंग कंडीशन में और काफ़ी हाई टॉर्क है, 775 डीसी मोटर इसमें यूज़ करा है। और ये बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है और काफ़ी सस्ते में मुझे मिला था।